क्या आप ट्रैवल करते समय या अपार्टमेंट में कपड़े धोने की प्रॉब्लम से परेशान हैं? ये 9 लीटर्स पोर्टेबल वॉशिंग मशीन एक बेहतरीन गैजेट है। इसका फोल्डेबल डिजाइन और पावरफुल मोटर आपकी डेली लॉन्ड्री को बहुत आसान बनाता है। आइए इसके कमाल के फीचर्स को डिटेल में समझते हैं। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। कॉम्पैक्ट फोल्डेबल डिजाइन एंड डायमेंशंस। ये वॉशिंग मशीन एक शानदार फोल्डेबल डिजाइन के साथ आती है जिसे उपयोग के बाद आप आसानी से अपने सूटकेस या डेस्क के नीचे स्टोर कर सकते हैं। इसके कॉम्पैक्ट डायमेंशंस इसे डॉर्म्स, आरवीज और छोटे अपार्टमेंट्स के लिए एक परफेक्ट इक्विपमेंट बनाते हैं। 9 लीटर्स की बेहतरीन कैपेसिटी देने वाला ये गैजेट आपकी रोजाना की जरूरत को बिना किसी तकलीफ के पूरी तरह से हैंडल करता है। इसकी शानदार पोर्टेबिलिटी आपको ट्रैवल के दौरान भी बेहतरीन कंफर्ट और एफिशिएंसी देती है, जिससे आपको कभी परेशानी नहीं होती। पावरफुल मोटर एंड डीप क्लीनिंग। इस मशीन के इंटीरियर में एक पावरफुल मोटर और स्पेशली डिजाइंड पल्सेटर मौजूद है जो वॉशिंग के लिए पानी का तेज बहाव बनाता है। ये एडवांस्ड सिस्टम छोटे कपड़ों जैसे बेबी क्लोथ्स, अंडरवियर, सॉक्स और टॉवल से जिद्दी दाग निकालकर बेहतरीन डीप क्लीनिंग देता है। इसका एफिशिएंट क्लीनिंग मैकेनिज्म आपके नाजुक कपड़ों को बिना किसी डैमेज के पूरी सेफ्टी के साथ धोता है। घर पर आसानी से लॉन्ड्री मैनेज करने के लिए ये एक बेहद शानदार और रिलायबल परफॉर्मेंस वाला गैजेट है। ड्रेन होस फीचर एंड इजी स्टोरेज। कपड़े धोने के बाद गंदे पानी को बाहर निकालना इस मशीन में बहुत आसान है क्योंकि इसमें एक बेहद कन्वीनियंट ड्रेन होस दिया गया है। हाई क्वालिटी पीपी मटेरियल से बनी ये मशीन रोजाना के इस्तेमाल में बेहतरीन ड्यूरेबिलिटी और मजबूती देती है। इसका स्लीक और मॉडर्न डिजाइन घर के किसी भी कोने या वुडन कैबिनेट के पास आसानी से फिट हो जाता है। आसान स्टोरेज के लिए यह एक सेफ और उपयोगी इक्विपमेंट है जो बिना ज्यादा स्पेस लिए आपकी लॉन्ड्री की मेहनत और समय दोनों बचाता है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।